हे बाबू हे भतारगंज कहाँ पड़ी हो? हाँ? भतारगंज? हाँ भतारगंज। कहाँ से आवत हूँ? महतारीगंज से। महतारीगंज से? हाँ। अच्छा तो तुम्हें भतारगंज जाए के है? हाँ बाबू। तो ऐसा है भौजी, यहाँ से जाबू तो सबसे पहले एक हरजाईपुर गांव मिली। हरजाईपुर? हाँ, और ओकरे से तनिकी दूरे जाबू तो एक छिनार चौराहा मिली। ये कौन चौराहा हो? हाँ वह जो सुनत हो। और सुना, वह चौराहा से जब तनिकी और आगे जाबू तो एक मेहरीगंज बाजार पड़ी।